आज का वीडियो वैसे लोगों के लिए है जो सर्दी खांसी से परेशान हैं, पुराना खांसी, नज़ला या कफ बलगम की शिकायत है, या ज़्यादा सिगरेट स्मोकिंग करने की वजह से या किसी और वजह से सीने के रोग हो गए हैं, जैसे सीने में बहुत ज़्यादा कफ और बलगम जम गया है, गले में खराश रहता है और आप मार्केट से बहुत सारा मेडिसिन कफ सिरप यूज करके थक गए हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा। तो अब आप घबराएं नहीं। आज आप जानेंगे ऐसे मर्ज को दूर करने के लिए एक यूनानी कंपनी हमदर्द का एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जो कि काफ़ी पॉपुलर है और कामयाब दवा है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहें ताकि जानकारी पूरी मिल सके, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यह यूनानी कंपनी हमदर्द का बना हुआ एक हर्बल प्रोडक्ट है जिसका नाम है लौकिस सपिस्ता ख्याल समड़ी, जिसे जड़ी बूटी से तैयार किया गया है, जैसे अमलतास, सपिस्ता, तुक्म खत्मी, सना मक्की, उन्नाब, शंकर सफ़ेद, साट लेमन, तुक्म खत्मी, तीसी का तेल, इस सब चीज़ों से मिलकर इसे तैयार किया गया है। तो आइए जानते हैं इस दवा के फ़ायदे, इस्तेमाल करने का तरीका और इसकी कीमत वगैरह की पूरी डिटेल। ये दवा खास तौर से वैसे लोगों के लिए है जिन्हें सर्दी, खांसी, नज़ला और काली खांसी, कफ वगैरह है, और वैसे लोग जो सिगरेट पीते हैं या किसी और वजह से सीने पे बलगम और कफ जम गया है। तो इस दवा के इस्तेमाल से आपके ये सारे रोग तुरंत दूर हो जाएंगे और तुरंत रिलीफ मिलेगा। इसका इस्तेमाल करते ही आपको फ़ायदा चलना शुरू हो जाएगा। इस दवा को रोज़ाना सुबह और रात सोते वक्त, नाश्ता के बाद और खाना खाने के बाद 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच दवा को मिलाकर पीना है। ध्यान रहे, इस दवा के सेवन के बाद ठंडा पानी का सेवन ना करें लगभग 15 से 20 मिनट तक। इस दवा की कीमत मात्र 43 रुपया है, जिसे आप किसी भी हमदर्द दवा के दुकान पर जाकर खरीद सकते हैं या ऑनलाइन घर बैठे मंगा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें।